Hi, what are the top homeopathic medicines for cough? फ्रेंड्स, आर्सेनिक एल्बम इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपको गले में यदि खुजली है या फिर आपको इरिटेशन हो रहा है, आर्सेनिक एल्बम विल डू द बेस्ट। जस्ट टेक इट फॉर 2 to 3 days। अनदर मेडिसिन बेलाडोना। सीजन चेंज हो रहा है, यदि आपने कोई ठंडा पी लिया है तो बेलाडोना आप ले सकते हैं। सिमिलर वे आप 30 पावर में लीजिए। फ्रेंड्स, तीसरी मेडिसिन, यदि आपको सर्दी भी है और खांसी भी हो गई तो रस्ट।